जिले पेद्दापल्ली में कस्तूरबा गांधी बालिका महाविद्यालय की 36 तालिबात बीमार पड़ गईं। ये तमाम खांसी और सांस लेने में दुश्वारी के मसाइल का शिकार थे। स्कूल के हुकाम ने उनको इलाज के लिए पेद्दापल्ली डिस्ट्रिक्ट अस्पताल मुंतकिल कर दिया। ड्यूटी डॉक्टर के मुताबिक 3 तालिबात ने इब्तिदा में सेहत की खराबी की शिकायत की, जिसके बाद इस बात की इत्तला हुकाम को दी गई। बारजा मजीद तालिबात बीमार पड़ गईं। इन तमाम को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल किया गया। डिस्ट्रिक्ट मेडिकल एंड हेल्थ ऑफिसर के प्रमोद कुमार ने कहा कि खांसी और सांस लेने में दुश्वारी के सिवा दीगर तालिबात की हालत मुस्तहकम है। इन तमाम का इलाज जारी है।